राम राम जी, क्या हाल है? सारा का स्वागत है एक नए ब्लॉग में। और भाई ब्लॉग तो के है, ये एक वीडियो है जिसमें मैं बताऊंगा आपने कि अगर आपकी गाड़ी पंचर होगी है तो फिर उसका स्पेयर टायर कैसे बदलें। और भैया मैं जितना वीडियो है उन बाल का खतर बनाऊँ हूँ जितना भी मेरी उम्र का है भाई, जो मेरा साथी है भाई, मैं गारंटी ली हूँ 50% तो कमा ना आंदा होगा यो काम। अगर भाई टायर पंचर हो जाए तो गाड़ी का टायर क्यों कर बदला है, जो स्टेप नहीं दी है ना कंपनी वाले, तो वह क्यों कर लगाओ पंचर टायर की जगह। तो ये पंचर हो रहा है टायर ये, तो भाई ये हो रहा है थोड़ी कंजस्टेड जगह है। पहले गाड़ी में थोड़ी बाहर निकालूंगा फिर बनाऊंगा वीडियो, क्योंकि देखो भाई इतनी जगह में तो टायर बदले जा है भाई। देखो भाई ध्यान से कत्ती फ्लैट हो गया यार, ये ट्यूबलेस टायर है। ट्यूबलेस इतना फ्लैट क्यों करोगे भाई? ट्यूबलेस है यार, बड़ी बात करे इसने भाई नू नहीं मेरा टायर ट्यूबलेस है कि नहीं। तो भाई दिखाऊं तो मैंने स्पेयर टायर की तो है करे आइए रहा एक बार छोटू रहा कैमरामैन छोटू संवाददाता शर्मा जी का लड़का। तो भैया आप देश टू भाग नहीं यहाँ उठानी पड़ेगी पहली, क्योंकि इसके बगैर टायर नहीं दिखेगा। थोड़ा गला में दिखो मैडम सर पढ़ना चाहिए। दिखा हाँ सही है, नीचे दिखा टायर। ये देखो भाई ये है टायर स्पेयर। देखो भाई इस पर जूम दिखाइए, यह जो चीज़ है ना यह खोलनी पड़ेगी आपने, इसके बिना आपका टायर नहीं निकल सकता। सीधा नू खींचोगा ना, देखो कौन निकले। ये निकल गया है, ये था भाई, ऐसे उठाया इसको और भाई ये बेस्ट हुआ है, पर बहुत मुश्किल हो जाए फिर तो यह उठानी पड़ेगी। बहुत मुश्किल है भाई, बेरन है आज ज़्यादा मुश्किल हो रहा है, नहीं तो मैं बना दिया करो। देखो पसीने में दिखा दे फोन दिए। ये देखो भाई जैक दिखा है, ये रहा जैक है, ये पूरे इस हिसाब से फिट है ताकि यो भी बजे नहीं। तो ये खोलना पड़ेगा, इसने घुमावांगे आप ही इसने, ये नीचे हो जाएगा डाउन, खोलेंगे इसने। भाई बहुत मुश्किल काम है यो। देखो ये फिर है ना कि यार तो ज़्यादा दुखी हो रहे हैं वीडियो के चक्कर में। ये तीन चीज़ जरूरी, ये जरूरी ही भाई इसके खातर, जैके इनके बिना कुछ काम का नहीं भाई। तो ये कुछ न रखेंगे उरे संध्या गाड़ी साफ करे भाई इतना। और यह जो है ना ये इसका मुंह इसके अंदर जाओगे भाई। पहली भाई नीचे न्यू जरूर देखनी है आपने, इसका नीचे फ्लैट सरफेस हो, अगर ऊपर नीचे खबड़ जगह होगी तो भाई यो जैक हाल जाओगा और गाड़ी एकदम से आपको ऊपर भी गिर सके है। तो इसने पहली तो ये देखो भाई यो जो है यो इसके अंदर न्यू जाओगा ठीक से, और यो है इस साइड कर रहा है ऊपर, यो इसके अंदर जाओगा और फिर आपने यो घुमाना है इस साइड। पहले मैं थोड़ा खोल लूँ तो पहले आप इसने आता ऐसे भी उठा के कर सको हो, क्योंकि जब तक इस पर वजन नहीं पड़ेगा तो ये फिर ही घूम ही जाओगा, हल ही जाओगा, स्टेबल नहीं रहेगा। इस तरह ही मैं इसके नीचे लगा के देख लूँ
आता भी इजीली हो जाएगा भाई, तो जब तक इसके ऊपर बोझ नहीं है ना तब तक। और इसने थोड़ा आगन लगावाएंगे भाई आप पूरा, तो बस मैं वीडियो हाथ दिखाऊंगा पूरा ऐसी इस जगह पे दिखा, इसके ऊपर जूम जो ये देखो भाई, ये इसके ऊपर लग गया है, यह जगह है इसमें, यो पूरा बढ़िया डाल के सेट हो जाएगा और लेगा नहीं भाई ये जी लगाया। देखो ये आते थोड़ा थोड़ा हार्ड हो गया भाई करना, तो ये औजार लगाओगे आप, पकड़िए ना। बात जरूरी है, अगर आपने टायर खोलना है तो इसको पूरा ऊपर नहीं उठाना, तो भाई आपने पूरा नहीं उठाना है टायर, क्योंकि अगर आपने नट खोल लोगा और टायर अदर है हवा में तो वो खुलेगा नहीं भाई, वो घूम ही जाएगा। तो इसका मैंने थोड़ा सा उठा लिया है, क्योंकि भाई टायर पे दबाव भी नहीं बना ज़्यादा, और इसको हटाना है आपने भाई। यह व्हील कैप वो है, ये निकले, ये है बोल्ट भाई, ये 4 बोल्ट खोलने हैं, किसी के भाई 5 भी उसके हैं, और किसी की मिया भी नहीं पाओगे भाई, किसी के पास लय भी लो है तो वो डायरेक्ट खुल जाएगा। तो इसने ऐसे लगाया और भाई पूरी ताकत हाथ नहीं खुलेगा, पैर लगाना पड़ेगा, तो पैर पे ऐसे खड़े हो जाएगा गाड़ी में, यूँ करके खुल जाएगा भाई ये, ठीक। फिर एक बार ये खुल गया सारे, देखा आपने भाई, ये आगे पाछे नू नहीं, लगातार नू नहीं खोलने, पहले यो फिर यो फिर यो फिर यो ऐसे खोलने हैं, क्योंकि अगर ये फ्री हो जाऊंगा भाई फिर पूरी तरह ना खुलेगी गाड़ी बढ़िया डाल कर। सारे नट इसका थोड़ा यो खोल लेना है, थोड़ा यो सारे एक साथ एक में पूरा ना खोलियो भाई, जब थोड़ा यो 2-3 इसकी चूड़ी उतार ले, 2-3 इसकी चूड़ी उतार ले। अगर एक नट निकाल दिया आपने पूरा तो टायर नहीं हो जाएगा, एक नट पे दाब पड़ जाओगे फिर यो अटक जाएगा, खुलेगा नहीं, इसलिए थोड़े थोड़े सारे खोलने हैं आपने। हटा तुम फाइन वाले से मान लेना। पूरा खोलना पड़ेगा। हाँ ये देखिए बहुत इतना तो शायद मेरे हिसाब से ये खोल लेना इसके, ये ऐसे निकाल लेना नहीं नट, इसमें नट भाई ध्यान कर दिया है भाई, ये भी और टायर लगा देंगे, ये भी शायद गंजा सा हो रहा है भाई। तो भैया थोड़ा और ऊपर उठाना पड़ेगा, कर दी तो इसको थोड़ा और उठाना पड़ेगा, क्योंकि भाई वो फ्लैट था वो तो आसानी से कोई कौन नहीं दादी। ये हो गया भाई फिट। भाई थोड़े थोड़े टायर नट चढ़ा दो, पहले थोड़े चढ़ाओ, इस तरह पहले यो लाया फिर यो इस तरह यो और यो, ये बताऊंगा भाई मैं तो मिनक में पूरा टायर ऊपर उठाने भाई क्यों नाटू था पहले शुरू में वीडियो का, क्योंकि ये देखो न घूमेगा, देखो न्यू है भाई, इसलिए ना मना करूँ था मैं, यही लेगा टाइट नहीं होगा, तो पहले थोड़ा सा
ये टाइट कर लिए थोड़े थोड़े अपन है, ये भी थोड़ा जैक उतार देंगे भाई, जल्दी जल्दी उतार। और भैया मैं वीडियो उस हिसाब से नहीं बनाऊँ हूँ कि 5 मिनट में टायर बदलें, 2 मिनट में बदले ना भाई, बिल्कुल नहीं। ये बस इंफॉर्मेशन दूँ हूँ जिस भाई ने टायर नहीं बदलना, नई नई गाड़ी सीखी है, अगर बाई चांस भगवान करे भाई ना हो थारा टायर पंचर कभी भी, पर कोई सी दिक्कत आ जाए टायर में, इस तरह टायर फूल जा, हवा कम हो जा, उस सिचुएशन में आप आसानी से टायर बदल सको। थोड़ा है और नीचे इसको फिर नेक्स्ट टाइट देखो देखो नीचे रख दिया अपने आप, ये हाथ से टाइट करना जैसे होगा, क्योंकि अदर सामने तक नहीं हो रही थी, तो अभी इनको टाइट करेंगे वैसे इधर जैसे मैंने बताया था पूरा, पहले ये फिर इसके सामने वाला। कम कम क्यों कर रहा है? कम हो के टाइट होना सारा एक साथ पूरा एक नट टाइट नहीं करना भाई, क्योंकि फिर बाकी के बाद सारे ढीले रह जाएंगे। थोड़े थोड़े सबको इस तरह हाथ जितने होंगे उनने सारा नाश्ता तक कर देवांगे आप, और फिर थोड़े थोड़े जैक उतारेंगे और इनको टाइट करते रहेंगे। हाँ तो ये ऐसे बाल बड्डा है जब दिखी, ये हो गया, ये भी थोड़ा थोड़ा हिला, तो थोड़ा जैक ना और उतार देंगे भाई, आराम आराम से उतारना जा, उतार दे। हाँ एक बार पूरा नहीं हटावांगे भाई, एक बार थोड़ा हाँ रखेंगे इसने, इसमें भी हवा कम लग गमन था। ये पंचर लग गए, कम हुआ या इसमें भी, रोक दे वीडियो में। और भाई इसी प्रकार से चारों नट टाइट कर देने। हाँ तो भाई लगा दिया है टायर पूरी तरह। और भाई एक बात और, टाइट कर दिया नहीं, जितनी जान लगा के टाइट कर सको ना आप, उतनी जान लगा के टाइट करना है आपने, क्योंकि अगर नट ढीला रह गया तो फिर बाद में दिक्कत आओगी। देखो भी जिस तरह थोड़ा ढीला रह रहे हैं तो इन्हें मैं ऐसे टाइट कर दूँगा, क्योंकि अगर थोड़ा मोड़ा भी ढीला रह गया ना भाई तो दिक्कत हो उसका। और भाई एक गलती होगी मेरे, ये ध्यान आया है मैंने, क्योंकि ये टायर भी पंचर है जो लगाया है ना पिन दीवी, इनमें तो एक बदलवा के लेना पड़ेगा और फिर दोबारा सेट करवाना पड़ेगा भाई। तो आपने भैया गलती कदे भी नहीं करनी है, जब भी आपका टायर पंचर हो और आप स्पेयर टायर ने यूज कर लो, तो पंचर टायर ने उसी वक्त पंचर लगवा के उसका और उसने रख लिया स्पेयर में। क्योंकि भाई अगर हमारी डालोगी, जिस तरह आपने पंचर लगवा लिया और वो पंचर टायर था ना, जिस तरह आपका टायर पंचर हो गया और आपने स्पेयर वाला टायर यूज कर लिया और जो पंचर टायर है उसने वैसे ही रखा रहा, और फिर वो स्पेयर वाला टायर फिर पंचर हो गया, तो भाई पंचर के ऊपर स्पेयर टायर भी पंचर है और दूसरा टायर भी पंचर हो गया, तो दिक्कत होगी भाई। आपने इसलिए दो टायर पंचर हो उसने उसी समय उसके पंचर लगवा के रख लिया करो, ताकि आगे दिक्कत ना हो कोई। जिस तरह मन ना आ गई भाई स्पेयर टायर भी भाई पंचर है और ये भी पंचर है, तो ये एक तो पंचर लगवाना पड़ेगा। और भाई ले तो एक थोड़ी ज्ञान की बात और बता दूँ, जब भी आप व्हील कवर लगाओ ना तो वॉल्व का ध्यान रख के लगाइयो आप, कभी वॉल्व ने बंद कर दो लगाते टाइम। जिस तरह ये जगह है इसकी उरा करके और इसने मैं टाइट कर दूँ। एक बार भाई कैमरा बंद करके टाइट करूँ फिर दिखाऊँ। देखो भाई ऐसे ही भी जिस तरह हुआ वो भरवानी पड़े ना, तो दिक्कत नहीं लग गया, डायरेक्ट भर जाए, हम तक कोई दिक्कत नहीं आई। कोई जम्मा सिंपल तरीका बताया भाई, बस थोड़ी जान का जो थोड़ा है भाई, देखो लगाना ही पड़ेगा, होगा तो नहीं तो नट नहीं खुलेंगे आपसे। बस इतना ही वीडियो में, ठीक से भाई, राम राम। अगर भाई वीडियो तुम्हें बढ़िया लग गई हो तो भाई आपने किसी भाई का शेयर करियो, उसके भी काम आवे कि भाई अगर इस तरह की कोई सिचुएशन आ जाए तो उसने मदद मिल सके। ठीक से, राम राम।